ஓம் சாய்ராம். அனைவருக்கும் வணக்கம். சாய் மகிமா அன்னசேவா கூடத்தில் இந்த வாரம் 43வது பேட்ச் தேங்காய் பிரார்த்தனை கொடுத்தவர்களுக்காக பாபாவின் முன்னர் மொத்தம் 108 தேங்காய் சமர்ப்பிக்கப்பட்டு இன்று பூஜைகள் தொடங்கப்பட்டது. ஒவ்வொரு வியாழக்கிழமை அன்றும் தொடங்கப்படும் இந்த தேங்காய் பிரார்த்தனை அனைத்தும் சிறப்பாக நடந்து கொண்டிருக்கிறது. குருவுக்கு உகந்த வியாழக்கிழமையான இன்று 43வது பேட்சின் தேங்காய் பிரார்த்தனை இன்று முதல் தொடங்கி தொடர்ந்து ஒரு மண்டலம் நடைபெறும். 43வது பேட்சிற்கு 48 நாட்கள் கணக்கு வைத்தால் இன்றில் இருந்து டிசம்பர் 20ஆம் தேதி வரை தேங்காய் பிரார்த்தனை நடைபெறும். ஒவ்வொரு நாளும் ஒவ்வொரு தேங்காயாக பாபாவிற்கு சமர்ப்பிக்கப்பட்டு தினமும் மாலை பாபாவின் ஆரத்தியின் பொழுதில் அவருடைய துணியில் சேர்க்கப்படும். தேங்காய் துணியில் சேர்க்கப்பட்டால் ஒருவரின் கர்மாக்கள் கழிந்து அவருடைய சந்ததியினர் சிறப்பாக வாழ்வர் என்பர். பாபா அனைத்து பக்தர்களின் பிரார்த்தனைகளை நன்கு அறிவார். பாபாவின் வரலாறு ஓர் ஞான அமுதமாகும். பாபாவின் வரலாறு என்பது மெல்லிய நூலிழையாய் ஓடும் சிறு ஓடை இல்லை, அது ஆழ்ந்த கன்ற பெருங்கடல் போன்றது. அதனுள் மூழ்கி ஞானம் என்னும் முத்தை அகழ்ந்தெடுக்கலாம். பக்தி பெருக்கில் மூழ்கி திளைக்கலாம். பக்தி களிப்பில் மூழ்கி இருப்பவர்களிடம் நாம் பகிரலாம். அவரின் போதனை கதைகளும் உபதேசங்களும் அதி அற்புதமானவை. துன்பசாகரத்தில் மூழ்கி கிடப்போருக்கும், தீரா கவலைகளுக்கு விடை தெரியாமல் கலங்கி தவிப்போருக்கும் ஈடில்லா மன அமைதியையும் மகிழ்வையும் அவை அளிக்கின்றன. நான்மறைகள் புகட்டும் ஞான அமுதத்தினை இவை நமக்கு புகட்டுகின்றன. சாய்பாபாவின் சிந்தனைகளை மக்கள் கேட்டு சிந்திக்க தலைப்பட்டு விட்டால் பிரம்மத்துடன் ஐக்கியமாதல் என்னும் நிலை எளிதில் கிட்டும். அஷ்டாங்க யோகம், தியான பேரின்பம் என்பவற்றை எளிதில் அடைய முடியும் என்று ஷீரடி தெய்வம் என்ற புத்தகத்தில் ஸ்ரீ சாய்பாபாவின் சத் சரிதத்தை எளிய நடையில் புதிய வடிவமைப்பில் காரைக்கால் மாவட்டம் திருநள்ளாரை சேர்ந்த திருமதி வசந்தா அம்பலவாணன் அவர்கள் மிகவும் அழகாகவும் தெளிவாகவும் எழுதியுள்ளார். இன்று தேங்காய் பிரார்த்தனை கொடுத்த குடும்பத்தினர் அனைவரும் நலமுடனும் வளமுடனும் சந்தோஷமுடனும் ஒற்றுமையுடனும் சொந்த பந்தங்களுடன் சேர்ந்து சந்தோஷமாக சகல சௌபாகியத்துடன் பல்லாண்டு பல்லாண்டு காலம் நல்லபடியாக வாழ வேண்டும் என்றும் அவர் குடும்பத்தினர் செய்யும் தொழில் அனைத்தும் நல்லபடியாக லாபகரமாக அமைந்து சீரும் சிறப்புமாக வாழ வேண்டும் என்றும் அவர்கள் பிள்ளைகள் நல்ல முறையில் கல்வி கற்று தேர்ச்சி பெற்று வருங்காலத்தில் சிறந்த பதவியில் அமர்ந்து நல்ல இடத்தில் நல்ல வரணமைந்து திருமணம் நடைபெற்று அவர்கள் குழந்தைகள் மகிழ்ச்சியுடனும் சந்தோஷத்துடனும் திருமண வாழ்க்கை நல்லபடியாக அமைய பெற்று சிறப்பாக வாழ வேண்டும் என்று பாபாவிடம் சாய் மகிமா அன்னசேவா குழுவினர் சார்பில் மனதார பிரார்த்திக்கின்றோம். நன்றி. ஜெய் சாய்ராம். ஓம் ஸ்ரீ கணேசாய நமஹ. வக்ரதுண்ட மகாகாய சூரியகோட்டி சமப்ரபோ, நிர்விக்னம் குரு மே தேவ சர்வகாரியேஷு சர்வதா. ஓம் குருரப்ரஹ்மா குருரவிஷ்ணு குருரதேவோ மகேஸ்வரஹ குருரசாக்ஷாத் பரப்ரஹ்ம தஸ்மை ஸ்ரீ குரவே நமஹ. நேத்ராபியாம் உதகஸ்பர்ஷா ஷரீரம் மார்ஜயேத், அபவித்ர பவித்ரோ வா சர்வாவஸ்தாங்கதோபி வா, யஸ்மரேத் புண்டரீகாக்ஷம் சபாயாபியம் தரசுசிஹி சர்வம் சுசிஹி. நேத்ராபியாம் உதகஸ்பர்ஷா ஆச்சமியம். ஓம் கேசவாய நமஹ ஸ்வாஹா, நாராயணாய நமஹ ஸ்வாஹா, மாதவாய நமஹ ஸ்வாஹா, கோவிந்தாய நமஹ, விஷ்ணவே நமஹ, மதுசூதனாய நமஹ, த்ரிவிக்ரமாய நமஹ, வாமனாய நமஹ, ஸ்ரீதராய நமஹ, ரிஷிகேஷாய நமஹ, பத்மநாபாய நம, தாமோதராய நம, சங்கர்ஷணாய நம, வாசுதேவாய நம, பிரத்யும்னாய நம, நிருத்தாய நம, புருஷோத்தமாய நம, தூக்ஷுஜாய நம, நாரசிம்ஹாய நம, அச்சுதாய நம, ஜனார்தனாய நம, உபேந்திராய நம, ஹரயே நம, ஸ்ரீகிருஷ்ண பரமாத்மனே நம, பிரணவசிய பரபிரம்ம ருஷி பரமாத்மா தேவதா தெய்வீ காயத்ரி சந்தா பிராணாயாமே விநியோக. ஓம் நமோ பகவதே வாசுதேவாய, ஓம் நமோ பகவதே வாசுதேவாய, ஓம் நமோ பகவதே வாசுதேவாய. ஆபோ ஜோதிரசோமிருதம் பிரம்மபூவர புவஸ்வரூபம் சங்கல்பம் ஹஸ்தே சாட்சோதகம் சபூகே ஃபலம் ஹிரண்யம் ஜலமாதாயோ
आद्य शरीर विष्णुर विष्णुर विष्णुः श्रीमद्भगवतो महापुरुषस्य विष्णुः आज्ञयां प्रवर्तमानस्य अद्य ब्रह्मणः द्वितीय परार्धे श्री श्वेतवाराहकल्पे जम्बूद्वीपे वैवस्वतमन्वन्तरे अष्टाविंशतितमे कलियुगे कलिप्रथमचरणे भरतवर्षे भारतखण्डे जम्बूद्वीपे दण्डकारण्ये देशे श्रीमद्गोदावर्याः दक्षिणेत्रे शालिवाणशके बौद्धावतारे अस्मिन् वर्तमाने शुभकृतनाम संवत्सरे दक्षिणायने शरदर्तौ महामाङ्गल्यप्रदमासोत्तमे मासे पुण्यपवित्रकार्तिकमासे शुभे शुक्ले पक्षे आद्याय च दशम्यां शुभपुण्यतिथौ अद्यं वासरः वासरस्तु बृहस्पतिवासरे अद्य दिवसनक्षत्रञ्च शततारकादिवसनक्षत्रे वृद्धिसमन्वितध्रुवयोगे तैतिलसमन्वितगरजकरणे कुम्भराशिस्ते श्रीचन्द्रे मीनराशिस्ते श्रीदेवराजगुरौ शेषेषु गृहेषु यथा इत्थं राशिस्तासे स्थितेषु सत्सु एवं ग्रहगणगणविशेषनिविष्टायां शुभपुण्यतिथौ आदौ यजमानस्य गोत्रनाम उच्चारः आदौ काश्यपगोत्रोत्पन्नस्य अरुणारुत्रपते समन्वित अङ्गा अम्मालनाम्नः यजमानः सकलकुटुम्बीयजनानाम् आदित्यादि नवग्रह अनुकूलताप्राप्त्यर्थं सच्चिदानन्द सद्गुरु साईनाथ महाराजानां कृपाशीर्वादप्राप्त्यर्थं सकलमन इच्छित मनोकामना फलप्राप्त्यर्थं समन्वित शिवगोत्रोत्पन्नस्य ईलावरसु अमुदा अरुणाम् अल्ली इलयन्सियन नाम्नः यजमानः सकलकुटुम्बीयजनानाम् उत्तम आयु आरोग्य ऐश्वर्यप्राप्त्यर्थं सच्चिदानन्द सद्गुरु साईनाथ महाराजानां कृपाशीर्वादप्राप्त्यर्थं समन्वितधनिया नाम्नः यजमानः सकलमन इच्छित मनोकामना फलप्राप्त्यर्थं समन्वित कल्याणी षण्मुखराजा नाम्नः यजमानः सकलसच्चिदानन्द सद्गुरु साईनाथ महाराजानां कृपा आशीर्वादप्राप्त्यर्थं सकलमन इच्छित मनोकामना फलप्राप्त्यर्थं समन्वित लक्ष्मीप्रिया जुबेर नाम्नः सकल यजमानः कुटुम्बीयजनानाम् उत्तम आयु आरोग्य ऐश्वर्यप्राप्त्यर्थं विशेषतः अद्य पुण्यदिने विवाह वर्धापन दिन अंगभूतं अग्रे समन्वित सकल आयुष्य मध्ये यश विजय उत्कर्ष लाभ प्राप्त्यर्थं सच्चिदानन्द सद्गुरु साईनाथ महाराजानां कृपा आशीर्वाद प्राप्त्यर्थं समन्वित विघ्नेश रवीनानाम्नः यजमानः सकल शालेय शिक्षण मध्ये उत्तरोत्तर कीर्ति यश विजय उत्कर्ष लाभ प्राप्त्यर्थं सच्चिदानन्द सद्गुरु साईनाथ महाराजानां कृपा आशीर्वाद प्राप्त्यर्थं समन्वित टी एस लक्ष्मीनारायण कौंडिन्यगोत्रोत्पन्नस्य सिंहराशोपरे पूर्वानक्षत्रस्य टी एस लक्ष्मीनारायण नारायणन नाम्नः यजमानः सकलशरीरे अन्तर्गत वात पित्त कफ ज्वरादि सकलदोषपरिहारार्थम् उत्तम आयु आरोग्य ऐश्वर्यप्राप्त्यर्थं समन्वित कुम्भराशोपरे शततारकानक्षत्रस्य पद्मावतीनाम्नः यजमान्यः सकलकुटुम्बीयजनानाम् उत्तम आयु आरोग्यैश्वर्यप्राप्त्यर्थं मन इच्छित मनोकामना धनकामना फलप्राप्त्यर्थं समन्वित श्रीनिवासन बद्रीनारायण नाम्नः यजमानः सकल विवाह दिनकर्म अङ्गभूतं विवाह मध्ये उत्तरोत्तर यश प्राप्त्यर्थं अद्य दिने करिष्यमान विवाह योग मध्ये सकल अरिष्टता निरसनार्थं उत्तम फल प्राप्त्यर्थं समन्वित पद्मावती नाम्नः यजमानः सकल मन इच्छित मनोकामना फल प्राप्त्यर्थं समन्वित वेदा नाम्नः यजमानः सकल आदित्यादि नवग्रह अनुकूलता प्राप्त्यर्थम् इन्द्रादि दश दिक्पाल देवतानां फलप्राप्त्यर्थं सकल मन इच्छित मनोकामना फलप्राप्त्यर्थं समन्वित विशेषतः शिवगोत्रोत्पन्नस्य गजेन्द्रिनी नाम्नः यजमान्यः सकलकुटुम्बीयजनानाम् उत्तम आयु आरोग्यैश्वर्यप्राप्त्यर्थं विशेषतः
उत्तम संतति योग फल प्राप्ति अर्थम शीघ्र अतिशीघ्र कृष्ण स्वरूपी संतति योग फल प्राप्ति अर्थम समन्वित गायत्री जयश्री साई दुर्गा नामनः यजमानः सकल कुटुंबीय जनानाम उत्तम आयु आरोग्य ऐश्वर्य प्राप्ति अर्थम समन्वित सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराजानाम कृपा आशीर्वाद प्राप्ति अर्थम समन्वित शंकर नारायण नामनः मीन राशोपरि रेवती नक्षत्रस्य शंकर नारायण नामनः यजमाना उत्तम आयु आरोग्य ऐश्वर्य फल प्राप्ति अर्थम सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराजानाम कृपा आशीर्वाद प्राप्ति अर्थम समन्वित कोशिवगोत्रोत्पन्नस्य कुंभराशोपरे शततारका नक्षत्रस्य शरण्यानामनः समन्वित धनुराशोपरे पूर्वाषाढ़ा नक्षत्रस्य विवेकनामनः समन्वित सिंहराशोपरे मघानक्षत्रस्य कृष्णानामनः समन्वित धनुराशोपरे पूर्वाषाढ़ा नक्षत्रस्य जयलक्ष्मीनामनः यजमानः सकल कुटुंबीयजनानाम उत्तम आयु आरोग्य ऐश्वर्य फल प्राप्त्यर्थं सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराजानाम कृपा आशीर्वाद प्राप्त्यर्थं समन्वित अनीता सैंदिल गौतम नामनः यजमानः सकल कुटुंबीय जनानाम उत्तम आयु आरोग्य ऐश्वर्य फल प्राप्त्यर्थं सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराजानाम कृपा आशीर्वाद प्राप्त्यर्थं विशेषतः भरद्वाज गोत्रोत्पन्नस्य हरिहर सुब्रमणी नामनः मकर राशोपरि धनिष्ठा नक्षत्रस्य समन्वति मेष राशोपरि अश्विनी नक्षत्रस्य निष्किता नामनः यजमानः सकल कुटुंबीय जनानाम उत्तम आयु आरोग्यैश्वर्य प्राप्त्यर्थं विशेषतः नौकरी क्षेत्र मध्ये उत्तरोत्तर यश विजय फल प्राप्त्यर्थं उत्तरोत्तर प्रगति प्राप्त्यर्थं विशेषता अग्रे शिवगोत्रोत्पन्नस्य रविंद्र गणेशन नामनः यजमानः सकल वर्धापन दिन अंगभूतं सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराजानाम कृपाशीर्वाद प्राप्त्यर्थं समन्वित हेमा नितिश नामनः वर्धापन दिन अंगभूतं सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराजानाम कृपाशीर्वाद प्राप्त्यर्थं समन्वित पेरिया नायकी नामनः यजमानः वर्धापन दिन अंगभूतं विशेषतः सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराजानाम कृपाशीर्वाद प्राप्त्यर्थं समन्वित शिवगोत्रोत्पन्नस्य सिंहराशोपरि मघानक्षत्रस्य मनोज नामनः यजमानः सकल शीघ्र अतिशीघ्र ऋण प्राप्त्यर्थं सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराजानाम कृपा आशीर्वाद प्राप्त्यर्थं मन इच्छित मनोकामना विशेषतः धनकामना फल प्राप्त्यर्थं ऋण प्राप्त्यर्थं च यथाशक्ति पूजन समन्वित शिवगोत्रोत्पन्नस्य धनुराशोपरि मूलनक्षत्रस्य जेन्सन नामनः यजमानः सकल नौकरी व्यवसाय क्षेत्र मध्ये उत्तरोत्तर यश विजय फल प्राप्त्यर्थं समन्वित नाद मलर नामनः यजमानः सकल विशेषता पंचम स्थान मध्ये सकल दोष परिहारार्थं विशेषतः बुध ग्रह देवतानां कृपा आशीर्वाद प्राप्त्यर्थं शीघ्र अतिशीघ्र उत्तम वाचा सिद्धि प्राप्त्यर्थं सिद्धि विनायक देवतानां कृपा आशीर्वाद प्राप्त्यर्थं समन्वित सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराजानां कृपा आशीर्वाद प्राप्त्यर्थं समन्वित विशेषतः साई डिवोटी समन्वित साई महिमा नामनः सकल परिवार जनानाम उत्तम आयु आरोग्य ऐश्वर्य प्राप्त्यर्थं मन इच्छित मनोकामना फल प्राप्त्यर्थं विशेषतः सकल नानानाम गोत्राणाम यजमानानाम सकल आदित्यादि नवग्रह अनुकूलता प्राप्त्यर्थं इंद्रादि दश दिक्पाल देवतानां प्रसन्नता प्राप्त्यर्थं आदिदैविक आदिभौतिक आध्यात्मिक
त्रिविध ताप दुख दारिद्र्य दौर्भाग्य विनाश पूर्वक सकल कुटुंबीय जनानाम उत्तम आयु आरोग्यैश्वर्य प्राप्त्यर्थम सकल जनानाम इच्छित मनोकामना धन कामना इष्ट कामना व्यवहार कामना संतति कामना विद्या कामना आरोग्य कामना फल प्राप्त्यर्थम सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराजानाम कृपा आशीर्वाद प्राप्त्यर्थम महापुण्य पर्व काल बृहस्पतिवासर दिन कर्म अंगभूतम सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराजानाम पंचोपचार पूजन पूर्वक अन्नदान सकलं कर्म श्रद्धा भक्ति अंतकरणेन यथा मिलेत उपचार द्रव्यैः सहायेन सकलं कर्म करिष्ये। तत्रादो निर्विघ्नता सदीयर्थं महागणपति समन्वित सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज देवतानां स्मरणं करिष्ये। ओम वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। ओम शिरडिवासाय विद्महे सच्चिदानंदाय धीमहि तन्नो साईः प्रचोदयात। नमस्कारं करोमि सदा सर्वदा योग तुझा घडावा तुझे कारणी देह माझा पडावा उपेक्षो नको गुणवंता अनंता रघुनायका मागने हेची आता ज्या ज्या ठिकाणी मन जाय माझे त्या त्या ठिकाणी निज रूप तुझे मीठे वितो मस्तक ज्या ठिकाणी तेथे तुझे सद्गुरु पाय दोन्ही आकाशात पैतम तोयम यथा गच्छति सागरम सर्वदेव नमस्कारान केशवम प्रतिगच्छते प्रार्थना पूर्वकम नमस्कारं करोमि। शिरडिनाथ सद्गुरु श्री साई बाबा की जय। சத்குரு ஸ்ரீ சாய்நாதன் அருள் பெற்று விளங்கும் சாய் மகிமாவின் சேவை பசிப்பினி தீர்க்கும் ஷீரடி